हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर अनीस। आज हम अपने चैनल डॉक्टर अनीस होम्योपैथिक में आप लोगों को बताएंगे। अगर आपको गले में प्रॉब्लम है, जैसे आपका कफ बीमार है, नाक जो बह रहा है वो भी येलो है, अगर आपको फोड़ा फुंसी हो गया वहाँ भी येलो वगैरह आ रहा है, तो इस केस में आप काली सल्फ 6X मेडिसिन को याद करिए। होम्योपैथिक मेडिसिन है, 5 मेडिसिन है। आप काली सल्फ 6X 4 गोली सुबह दोपहर शाम 3